चार्जर। ओह अमेजिंग। शुरू। क्या क्या चीज़ का पार्सल है बताइए तो ज़रा। ओह माय घोस्ट। चलिए ओपन करके देखते हैं क्या क्या चीज़ है इसमें। आराम से सर, धीरे धीरे। ये बड़ा वाला कीबोर्ड है। वाह, आपने ओपनिंग करने के लिए छोटा मोटा चीज़ थोड़ी ना सीधा एक ही बार। वाह, दिस इज कीबोर्ड। और या पूरा नोचते हुए केशव जी। और इसमें क्या है, इसमें हमारा स्पीकर देख रहे हैं, गूगल का स्पीकर मंगवा रहे हैं। ये वायर केबल मंगवा रहे हैं, डाटा केबल, ये स्लीव है, ये तीनों स्लीव है, एक वॉलेट भी आ गया, या जो भी आप बोला वही है। क्या बोलते हैं सर इसको? ओके, परफ्यूम एटमाइजर। इसमें क्या परफ्यूम करने वाला है? लाइटर की तरह इधर से भर दीजिए और इधर से यूज कीजिए। वाह, चलिए देखते हैं। और तो खोल के दिखाइए ना थोड़ा हमको क्या क्या है। और ये रहा सर लिपस्टिक। वाह, इसके पीछे से यहाँ से परफ्यूम भर दीजिए। जैसे महंगा वाला परफ्यूम आप साथ में ले जाना नहीं चाहते हैं, इसमें भरिए और फुचुक फुचुक करके मारिए। एक आइटम। चलिए शुरू किया जाए। ये है वॉलेट। ये वॉलेट की मात्रा दिखाइए, वॉलेट दिखाइए। कहूँ जिसको मैं बोतल पढ़ा वो वॉलेट ही तो नहीं था। अब आप पढ़ने में मिस्टेक किए हैं। क्या किए हैं? वाह, पूरा कार्ड ही कार्ड रखेंगे सीधा, साला छपा देना है कार्ड से। 1500 हुआ सब। और दिखाइए। फेंकिए नहीं इसे तब तक। ये दोनों हो गया, ऐसे करके फन। हाँ, उसको भी फेंकिए। ये भी वही है। हाँ, ये एक डाटा केबल बहुत जरूरी है। स्पीकर दिखाइए जल्दी दिखाइए। सबर नाम का चीज नहीं है हमें। वाह, ये है गूगल वायरलेस चार्जर। वायरलेस चार्जर। वाह, ओह अमेजिंग। सर ये तो इसमें क्या हो गया पता है? ये जैसे वो रिंग लाइट आता है ना, वैसे डाल के इसको वीडियो भी बना सकते हैं आप आराम से। ठीक सर। ओके सर। थोड़ा जो बॉक्स सही सलामत देता तो घर ले जाते तो आदमी सब इज्जत भी करता। अभी भी करेगा? अभी नहीं करेगा इज्जत सर, बोलेगा किसी से मांग के लाया। थोड़ी देर होने लगी, इसको 2 मिनट छोड़े थे अभी। और इसको बचा, हटाइए सर, हटाइए, फेंक दीजिए। कल से ससुरा ही है गूगल में बजा के पिला जाए। ये रख लेते हैं, इसको अंदर डाल देते हैं। कीबोर्ड दिखाइए ना सर, इसको तो रखा ही जाएगा चुपित के। अब देखिए वीडियो के बीच में आप ये सब मत करिए, जनता बुरा मान जाएगी। जनता माफ नहीं करेगी आपको। भर के लाइक सब्सक्राइब दे देगी कि आप हैंडल ही नहीं कर पाइए। दूसरे वाला खुलेगा। अच्छा यहाँ से खुलेगा, फर्स्ट टाइम इन माय लाइफ सीन मैकेनिकल कीबोर्ड। वाह, चांदी जैसा रूप है तेरा, सोने जैसे बाल, एक तू ही धनवान गे गोरी, बाकी सब कंगाल। दैट्स ऑल। मैकेनिकल कीबोर्ड विथ ब्लू चिप कीप या ब्लू लाइट। वाओ, नाइस।